आप जानते हैं कि दुनिया में एक ऐसा भी शहर है जो अपनी मर्जी से जब चाहे बारिश कर सकता है। इस शहर का नाम है दुबई। वैसे तो दुबई के पास लाखों लीटर पानी है, लेकिन ये समंदर का खारा पानी है जिसे पीने के काबिल बनाने के लिए काफी पैसा खर्च होता है। तो आखिर इस शहर में पीने का पानी कहाँ से आता है, आइए जानते हैं। तो दोस्तों, दुबई रेगिस्तान की बंजर जमीन पर बसा हुआ है। इस जमीन से पानी से ज्यादा तेल निकलता है। यही वजह है कि यहाँ पानी तेल से भी महंगा है। लेकिन दुबई आज दो तरीकों से अपनी पानी की कमी को पूरा कर रहा है। पहला, समुद्र के पानी को साफ करके इस्तेमाल के काबिल बनाना, और दुबई का 80% पानी इसी तकनीक से आता है। दूसरा, दुबई प्लेन की मदद से बादलों पर सिल्वर आयोडाइड नामी केमिकल डालता है जो बादलों से जबरदस्ती बारिश करवाता है, जिसको स्टोर करके पीने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब करें।